हमारी ये गाड़ी है, ये ब्लू वाली हमारी गाड़ी है। ये मेरे पैर वो हमारी दूसरी वैन है उधर। ये गाड़ी जो है ये एक कैलेंडर वाला मौसम हो रहा है। ये इधर साइड वॉक है, ये पूरा कवर हो चुका है। वो उधर भी साइड वॉक है, पूरा कवर हो चुका है। एंड मेल बॉक्सेस पे भी स्नो आ चुकी है। एंड ये इधर भी बहुत बड़ा, इधर बहुत बड़ी घास है जो कि इधर से हवा से जो है इधर स्नो आ चुकी है। ये दूसरी गाड़ी है इधर से, ये इधर समवेयर साइड वॉक है जो कि अब नज़र नहीं आ रहा है। एंड गाड़ी ये वैन है हमारी, इधर भी बहुत स्नो है। ये गाड़ी के इस तरफ से ये इधर बहुत स्नो है। आसमान ये देखेंगे हमारे दरवाजे के बाहर ये सारी स्नो है। और ये
ये हमारे घर के बाहर की स्नो है और ये सारी जो है ये 2 दिन की स्नो में जो है वो ये हाल हुआ है। और वॉक वे तो बिल्कुल नज़र नहीं आ रही कि किधर गई। और ये देखें कितने फिट जो है वो बर्फ़ है। ये देखें, ये सबके दरवाज़ों के बाहर जो है वो ये है टोटल बर्फ़। तो अभी ये ज़ाहिर है साफ़ करेंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा। आज तो स्कूल्स भी बंद कर दिए हैं क्योंकि ज़ाहिर है वो एक्सट्रीम जो है वो कंडीशन हो गई थी स्नो की। ये तमाम जो है वो काफ़ी जो है वो ऊंचे पहाड़ बने हुए हैं। ये देखें, ये गाड़ी है और गाड़ी के बिल्कुल साथ तक स्नो है, बिल्कुल उसके लेवल पर आ गई है स्नो। ज़बरदस्त देख के लग रहा है कि कुदरत अल्लाह ताला की, इसमें भी जो है वो इंसान रहते हैं इस वेदर में भी। और यहाँ पर इतना इनका इंतज़ाम है कि अभी कुछ घंटों में ये तमाम स्नो साफ़ हो जाएगी और जो है वो रूटीन में लाइफ आ जाएगी।